हेलो दोस्तों, और एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज 3:15 और बेस जाने वाला है। 3:15 रेडी हो चुका है और बस बेस रेडी हो रहा है। ये कस्टमर के सामने हम लोग सील खोल रहे हैं, जो कि स्पीकर होने वाला है स्वीटोन 1800 वाट सब वूफर। कस्टमर के सामने ही सील खोलते हैं कि कस्टमर को सेटिस्फाइज रहे कि मुझे सामान अच्छा मिल रहा है और ओरिजिनल मिल रहा है। हम लोगों ने ओरिजिनल का गारंटी देते सामान में। बाकी स्पीकर का कुछ पैकेजिंग ऐसा था। और फ्रंट बेस है, रेड बॉडी में होने वाला है, रेड मॉन्स्टर जिसको हम लोग नाम दिए हैं। और इधर कुछ वायर्स लग रहा है स्पीकर का, स्पीकर में कनेक्शन चल रहा है। बाकी वीडियो पे बने रहे और साउंड चेक जरूर सुनिएगा। तो गाइस 3:15 का सेटिंग सब चीज़ हो चुका है। अब 3:15 का आवाज़ क्वालिटी सुनिए।